तो छोड़ लियो। हाँ सीट क्या यार, फिलिप्स मल्टी ढक्कन। हमारे पास क्या है कि फिलिप्स जार में जार के सारे ढक्कन हमारे पास है ओरिजिनल टाइप में, मीडियम, मल्टी, और इसके अंदर आपको प्लेट चाहिए वो भी बजाज की भी सारे हमारे पास है, सेम इसी टाइप में बजाज का। फिर इस तरह पैकिंग आएगा, इस तरह हमारे पास पैकिंग होता है। ये फिलिप्स मीडियम ढक्कन है, मीडियम जार का, ये फिर ओरिजिनल टाइप में, ये ओटी जिसे बोलते हैं वो है, ये ओरिजिनल टाइप ओटी फिलिप्स मीडियम कवर। या सुनकर पानी पर दम करी।